सो हेलो एवरीवन, सामने जो कार देख रहे हो वो है पोर्शे 911। ये कोई नॉर्मल 911 नहीं, ये है पोर्शे 911 GT3 RS। इसकी इंजन की बात करें तो इसके अंदर आपको 4000 सीसी का इंजन देखने के लिए मिल जाता है, जो कि पावर बनाता है 580 bhp एंड 0 to 100 जस्ट 3.2 सेकंड के अंदर करती है। इसकी टॉप स्पीड की बात करें तो 296 किलोमीटर पर आवर की है एंड ये रोड से ज़्यादा ट्रैक्स पे चलती है बिकॉज ये है एक सुपर कार। एंड एक बार इसका साउंड सुनो।